8 HP का ट्रैक्टर लेने जा रहे हो और वो भी 4x4 चाहिए, तो हम किस लिए हैं यार, हम बताते हैं ना। ऐसे 5 ट्रैक्टर जिनका कोई जवाब नहीं, मतलब उन्होंने किसान को कभी नाराज नहीं किया। चलो शुरू करते हैं। नंबर 5 पे ले लो भाई न्यू हॉलैंड का 5620, 60-65 HP में बेस्ट ट्रैक्टर में से एक माना जाता है। नंबर 4 पे ले लो भाई महिंद्रा अर्जुन 655, बढ़िया ट्रैक्टर है। नंबर 3 पे ले लो भाई स्वराज का 963, थोड़ा सा इसको लोग बोधा बोलते हैं लेकिन ट्रैक्टर बढ़िया है यार। नंबर 2 पे ले लो भाई फार्म ट्रैक का 60 उठा लाओ यार, तुम भी गजब कर रहे हो 4 व्हील भाई, गजब मतलब गजब। और नंबर फर्स्ट पे तो भाई मेरी मानो तो जॉन डियर का 5310 उठाओ, 57 HP का ट्रैक्टर 4 व्हील भी CRDI बेस्ट, एक नंबर सौदा।